अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नवीद इरशाद डेयरी फार्म की तरफ से। आज हम आप लोगों को मिल्किंग मशीन के बारे में बताएंगे और मिल्किंग मशीन के साथ किस तरह दूध निकालते हैं हम ये भी आप लोगों को दिखाएंगे वीडियो में, और दूध को चिलर के अंदर किस तरह डालते हैं वो भी दिखाएंगे। यानी कि मिल्किंग मशीन का सारा रिव्यू दिखाएंगे हम आप लोगों को, और उसमें एक दो टिप्स हैं वो भी देखना। वीडियो को फुल वॉच करें। जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट्स दें और अपनी राय दें। शुक्रिया, थैंक यू। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवीद इरशाद डेयरी फार्म की तरफ से। ये देखें गाय का दूध कैसे निकल रहा है खुद ब खुद। चलो अभी मशीन लगाओ। अब आज हम आप लोगों को मिल्किंग दिखाएंगे, कैसे हम मिल्किंग करते हैं मशीन से। ये देखें, ये आप निपल लगाएगा इसको। ये मशीन है, ये बकेट्स हैं दो, 40-40 लीटर की है ये दोनों बकेट्स। ये देखिए इसमें दूध आ रहा है, नज़र आ रहा है दूध आप लोगों को अच्छे तरीके से। इसके आगे हमने वंडा AM वंडा डालते हैं, दूध भी देती हैं और खाती भी हैं साथ साथ। ये देखें दूध कैसे स्पीड से आ रहा है। एक मिनट इधर से मैं होकर दिखाता हूँ। ये देखें, टांग ना मार दे, दूध आ रहा है तेजी से। आगे अब हम अभी आपको दिखाते हैं जब उतारते हैं मशीन, उसके बाद हम वो में एक मेडिसनों से डिप करते हैं थन। इसकी उतार दिया, अब इसने दे दिया है दूध। अब अगली गाय का हम दिखाएंगे हम कैसे उतारते हैं। ये मैं इधर से हो जाता हूँ ताकि आप लोगों को सही तरीके से नज़र आए। आजा पे लहा पर। ये अब और गाय आ गई है, हम इसको लगाएंगे मशीन। इस गाय को मशीन लगाएंगे अब हम। देखते हैं ये कैसे लगाता है। ये देखें, ये वंडा भी खा रही है साथ साथ। पहले अच्छी तरह वॉश करते हैं इसको, मक्खी वगैरह उतर जाए निकलने से। इसके बाद इजीली आराम से लग जाता है ये।
अब ये दिखाएंगे मशीन उतारते कैसे हैं। ये देखिए ये उतर गई। अब इसके ऊपर हम एक मेडिसन लगाएंगे। इसका लगाने का मकसद डिप सिस्टम होता है, ये डिप करते हैं। ये देखिए इसका लगाने का मकसद ये होता है, जब मशीन उतारते हैं तो थान का जब मुँह खुला रह जाता है, जब मुंह खुला रह जाता है तो जानवर जाके बैठ जाता है, फिर वो उसके अंदर जरासीम चले जाते हैं, मट्टी वगैरह अंदर चली जाती है तो जरासीम चले जाते हैं। ये मेडिसन लगाने से थान का मुंह जो आगे से बंद हो जाता है, जिसकी वजह से इन्फेक्शन वगैरह का डर नहीं होता, ख़तरा नहीं होता। आगे आप लोगों को इंशाल्लाह मैं इन्फेक्शन के बारे में भी बताऊंगा। जो जो इन्फेक्शन होते हैं उसका टेस्ट भी बताएंगे। इन्फेक्शन होने से पहले हम वो टेस्ट करते हैं, उसको कहते हैं सर्फ टेस्ट। उससे पता चल जाता है कि गाय को इन्फेक्शन होने वाला है। अब ये एक और गाय लेके आ रहा है। ये देख माशाल्लाह से ये अब गाय सुई है हमारी। कपड़े नाल साफ तो किया कर। ये देखिए अच्छी तरह साफ कर लेते हैं निप्पल। पानी के साथ धोएगा ये इसको, निप्पल को अच्छी तरह। उसके बाद हम कपड़े के साथ साफ़ करेंगे। कपड़े ना साफ़ करें आगे हम आपको बताएंगे हम दूध चिलर में कैसे डालते हैं, वो भी दिखाते हैं, चिलर भी दिखाते हैं अपना। ये निप्पल लग रहे हैं उसको। ये अब दूध आने लग गया है। करके दिखाता हूँ। ये देखें कैसे दूध आ रहा है। आगे हम आपको अभी दिखाते हैं चिलर में दूध कैसे डालते हैं। नाज़रीन ये देखें हम अब चिलर में दूध डालने लगे हैं। अभी हमने आपसे बताया, आप लोगों को बताया था कि चिलर में दूध डालने का तरीका बताएँगे। ये है पैमाना, ये 20 केजी का होता है। ये देखें ये इसके साथ ऐसे नहीं रखते। देखें पूरा 20 किलो हो चुका है। इसको अब हम अंदर डालेंगे चिल्लर में, पाव भी।
इसके अंदर छलनी रखी हुई है। ये टेम्परेचर है अभी दूध का। जब ये चिल हो जाएगा तो सुई नीचे आ जाएगी, 40 के ऊपर आ जाएगी। अंदर इसका टेम्परेचर जो है ना 40 हो जाएगा। अब ये है इसका टेम्परेचर 70। खोल के दिखाता हूँ।